गजाननं भूतगणादिसेवितं कपितजम्बूफलसारं भक्षितम् उमासुतं शोकविनाशकारणं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। ॐ गण गणपतये नमः। ॐ नमः शिवाय। ॐ श्री श्याम देवाय नमः। ॐ हनुमते नमः। सभी देवी देवताओं की जय, सभी पितृदेवताओं की जय, सियावर रामचंद्र की जय। आज हम रामायण के बालकांड में दोहा 136 से आगे पढ़ेंगे। कथा शुरू करने से पहले मैं आप सभी भक्तजनों से कहना चाहती हूँ कि ये जो राम की कथा है, राम का नाम है, ये हीरे मोतियों की तरह हैं। इसलिए अपने व्यस्त जीवन में हमें जब भी समय मिले, हमें इन हीरे मोतियों को बटोरते रहना चाहिए। राम नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली, ले लो रे कोई राम का प्यारा, शोर मचाऊं गली गली। राम नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली। बचपन बीता खेल कूद में, चढ़ी जवानी सोया है, चलना फिरना छूट गया तो देख बुढ़ापा रोया है, देख बुढ़ापा रोया है। सुंदर काया माटी हो जाए, खाक उड़ेगी गली गली, खाक उड़ेगी गली गली। ले लो रे कोई राम का प्यारा, शोर मचाऊं गली गली। राम नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली। सियावर रामचंद्र की जय। कथा प्रारंभ होत है, सुनो वीर हनुमान, राम लखन और जानकी सदा करे कल्याण। सियावर रामचंद्र की जय। अब हम कथा को आगे बढ़ाते हैं। असुर सुरा बिस शंकर ही, आपुरमा मणि चारु, रामा आपुरमा मणि चारु। स्वार्थ साधक कुटिल तुम, सदा कपट व्यवहारु। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। असुरों को मदिरा और शिवजी को विष देकर तुमने स्वयं लक्ष्मी और सुंदर मणि ले ली। तुम बड़े धोखेबाज और मतलबी हो, सदा कपट का व्यवहार करते हो। परम स्वतंत्र न सिर पर कोई, भाव ही मन ही करहूँ तुम सोई। भले ही मंद मंदे ही भल करहूँ, विष में हर्ष नहीं कछु धरहूँ। तुम परम स्वतंत्र हो, सिर पर तो कोई है नहीं, इससे जब जो मन को भाता है स्वच्छंदता से वही करते हो। भले को बुरा और बुरे को भला कर देते हो, हृदय में हर्ष विषाद कुछ भी नहीं लाते हो। डकही परिचय हूँ सब काहूँ, अति असंक मन सदा उछाहूँ। कर्म शुभा शुभ तुम ही न बाधा, अब लगी तुम ही न काहूँ साधा। सबको ठग ठग कर परख हो गए हो, अत्यंत निडर हो गए हो। इसी से ठगने के काम में मन में सदा उत्साह रहता है। शुभ अशुभ कर्म तुम्हें बाधा नहीं देते। अब तक तुमको किसी ने ठीक नहीं किया था। भले भवन अब बायन दीना, पावहूँगे फल आपन कीना। बंचे हूँ मोहि जवनी धरी देहा, सोई तनु धरहूँ शाप मम एहा।
अब कि तुमने अच्छे घर बना दिया है, अर्थात मेरे जैसे जबरदस्त आदमी से छेड़खानी की है, अतः अपने किए का फल अवश्य पाओगे। जिस शरीर को धारण करके तुमने मुझे ठगा है, तुम भी वही शरीर धारण करो, यह मेरा श्राप है। कपि आकरती तुम कीन हमारी, करिहई कीस सहाय तुम्हारी। मम अपकार कीन तुम भारी, नारी बिरह तुम होब दुखारी। तुमने हमारा रूप बंदर सा बना दिया था, इससे बंदर ही तुम्हारी सहायता करेंगे। मैं जिस स्त्री को चाहता था उससे मेरा वियोग कराकर तुमने मेरा बड़ा अहित किया है, इससे तुम भी स्त्री के वियोग में दुखी होगे। श्राप शीस हर्षिये, प्रभु बहु बिनती कीन, रामा प्रभु बहु बिनती कीन। निज माया के परबलता, करषि कृपा निधि लीन। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। नारद मुनि द्वारा दिए गए श्राप को श्री हरि भगवान ने, विष्णु भगवान ने अपने सिर पर चढ़ाकर हृदय में हर्षित होते हुए प्रभु ने नारद जी से बहुत विनती की और कृपा निधान भगवान ने अपनी माया की प्रबलता खींच ली। जब हरि माया दूरी निवारी, नहीं तह रमान राजकुमारी। तब मुनि अति सभीत हरि चरणा, गहे पाहि परणारिति हरणा। इस चौपाई का अर्थ है कि जब भगवान विष्णु ने अपनी माया को हटा लिया, तब वहाँ न लक्ष्मी रही और न राजकुमारी ही रही। तब मुनि ने अत्यंत भयभीत होकर श्री हरि के चरण पकड़ लिए और कहा, हे शरणागतों के दुखों को दूर करने वाले, मेरी रक्षा कीजिए। मृषा हो मम शाप कृपाला, मम इच्छा कह दीन दयाला। मैं दुर्बचन कहे बहु तेरे, कह मुनि पाप मिटहि किमि मेरे। हे कृपालु, मेरा श्राप मिथ्या हो जाए। तब दीनों पर दया करने वाले भगवान ने कहा कि यह सब मेरी ही इच्छा है, अर्थात मेरी ही इच्छा से ये सब हुआ है। मुनि ने कहा, मैंने आपको अनेक खोटे वचन कहे, मेरे पाप कैसे मिटेंगे। जपहु जाई शंकर सतनामा, होई हृदय तुरंत विश्रामा। को नहीं शिव समान प्रिय मोरे, असी परतीति तजहु जनि भोरे। भगवान ने कहा, जाकर शंकर जी के शतनाम का जप करो, इससे हृदय में तुरंत शांति होगी। शिव जी के समान मुझे कोई भी प्रिय नहीं है, इस विश्वास को भूल कर भी न छोड़ना। जेहि पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पाव मुनि भगति हमारी। असुर धरि मही बिचरहु जाई, अब न तुम ही माया नियराई। हे मुनि, पुरारी अर्थात शिवजी भगवान जिस पर कृपा नहीं करते वह मेरी भक्ति नहीं पाता। हृदय में ऐसा निश्चय करके जाकर पृथ्वी पर विचरो, अब मेरी माया तुम्हारे निकट नहीं आएगी। बहुविधि मुनहि प्रबोधि प्रभु, तब भय अंतर ध्यान। रामा तब भय अंतर ध्यान। सत्यलोक नारद चले, करत राम गुणगान। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। बहुत प्रकार से मुनि को समझा बुझाकर तब प्रभु अंतर ध्यान हो गए और नारद जी श्री रामचंद्र जी के गुणों का गान करते हुए सत्यलोक को चले। हर गण मुनहि जात पथ देखी, विगत मोह मन हर्ष विशेषी। अति सभीत नारद पहियाए, गही पद आरत बचन सुनाए। शिव जी के गणों ने जब मुनि को मोह रहित और मन में बहुत प्रसन्न होकर मार्ग में जाते हुए देखा, तब वे अत्यंत भयभीत होकर नारद जी के पास आए और उनके चरण पकड़कर दीन वचन बोले।
हर गण हमन विपर मुनि राया, बड़ अपराध कीन फल पाया। शाप अनुग्रह करहु कृपाला, बोले नारद दीन दयाला। इस चौपाई का अर्थ है कि जब मुनिराज नारद मुनि ने जिन शिव के गणों को श्राप दिया था, वे उन्हें रास्ते में मिल जाते हैं और उनसे इस प्रकार कहते हैं, हे मुनिराज, हम ब्राह्मण नहीं हैं, शिव जी के गण हैं। हमने बड़ा अपराध किया जिसका फल हमने पा लिया। हे कृपालु, अब श्राप दूर करने की कृपा कीजिए। दीनों पर दया करने वाले नारद जी ने कहा, निश्चर जाई हो तुम दो, वैभव विपुल तेज बल हो। भुज बल विश्व जिताब तुम जहिया, धरि हई विष्णु मनुज तनु तहिया। तुम दोनों जाकर राक्षस हो, तुम्हें महान ऐश्वर्य, तेज और बल की प्राप्ति हो। तुम अपनी भुजाओं के बल से जब सारे विश्व को जीत लोगे, तब भगवान विष्णु मनुष्य का शरीर धारण करेंगे। समर मरण हरि हाथ तुम्हारा, होई हूँ मृकुत न पुनि संसारा। चले जुगल मुनि पद सिरुनाई, भय निशाचर काल ही पाई। युद्ध में श्री हरि के हाथ से तुम्हारी मृत्यु होगी, जिससे तुम मुक्त हो जाओगे और फिर संसार में जन्म नहीं लोगे। वे दोनों मुनि के चरणों में सिर नवाकर चले और समय पाकर राक्षस हुए। एक कल्प एहि हेतु प्रभु, लीन मनुज अवतार। रामा लीन मनुज अवतार, सुर रंजन संजन सुखद। हरि भंजन भुवि भार, सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, देवताओं को प्रसन्न करने वाले, सज्जनों को सुख देने वाले और पृथ्वी का भार हरण करने वाले भगवान ने एक कल्प में इसी कारण मनुष्य का अवतार लिया था। सियावर रामचंद्र की जय। कथा विसर्जन होत है, सुनो वीर हनुमान। राम लखन और जानकी, सदा करे कल्याण। एक घड़ी आधी घड़ी, आधी में पुनियाद। तुलसी संगत साधु की, कोटि हरे अपराध। जो जन जहाँ से आयहु, कथा सुने हूँ मन लाई। अपने अपने धाम को विदा हो हर साय। श्रोता सब आश्रम गए, शंभु गए कैलाश। रामायण मम हृदय में, आए करहु तुम वास। सियावर रामचंद्र की जय।